दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद कुछ प्लैनेट्स की आवाज सुनाई थी, जिसमें बहुत से लोगों का ये कमेंट आया था कि जब स्पेस में साउंड को ट्रेवल करने के लिए कोई मीडियम ही नहीं है तो ये आवाज कैसे रिकॉर्ड हुआ। तो मैं आपको बता दूं, ये आवाज स्पेस मिशन के दौरान स्पेस क्राफ्ट में लगे एडवांस डिवाइसेस के द्वारा कैप्चर किया गया रेडियो फ्रीक्वेंसी है, जिसे साउंड वेव में कन्वर्ट करके हमारे सुनने लायक बनाया गया है। तो चलिए अब हम अपने बाकी प्लैनेट्स की आवाज को सुनते हैं।